यूनिवर्सिटी ऑफ जेनेवा के साइंटिस्ट ने हाल ही में कुछ चौंकाने वाला खोजा है। उन्होंने ये पाया है कि जब एक इंसान अपने पास किसी बीमार इंसान को देखता है, इवन वर्चुअल रियलिटी में, तो उसका ब्रेन उस इंसान की बॉडी को सचमुच बीमारी से लड़ने के लिए, इलनेस से बचने के लिए तैयार करने लग जाता है। 248 लोगों पर हुआ था एक टेस्ट जिसमें VR सिमुलेशन के जरिए कुछ लोगों को हेल्दी और कुछ लोगों को सिक दिखने वाले एवेटार्स मिले थे। और ये ऑब्जर्व किया गया कि जैसे ही बीमार एवेटार पास आता है तो दिमाग का वो हिस्सा एक्टिवेट हो जाता है जो थ्रेट्स को सेंस करता है। हाइपोथैलेमस ने सिग्नल भेजा, पिट्यूटरी ग्लैंड ने ऑर्डर किया और एड्रेनल ग्लैंड ने कॉर्टिसोल रिलीज किया, वो हार्मोन जो इम्यून सिस्टम को अलर्ट कर देता है। ब्लड के सैंपल्स में साइंटिस्ट ने देखा कि इम्यून डिफेंस सेल्स की संख्या सचमुच बढ़ गई है, यानी बॉडी ने खुद को इलनेस से बचाने के लिए प्री एक्टिवेट कर लिया है। इस एक्सपेरिमेंट से ये बात साबित होती है कि हमारी बॉडी के ऊपर हमारे माइंड का कितना ज्यादा कंट्रोल है, ये हमने कभी इमेजिन भी नहीं किया। तो सोचिए कि जब एक छोटी सी स्नीज को देखकर आपका इम्यून सिस्टम एक्टिवेट हो सकता है, तो आपका माइंड और क्या क्या कर सकता है।